वीडियो चालू कर ना तू आता बा ये सामान किससे लेके आता है? संतोष देता है। संतोष के पास काम करता हूँ, बेचता है वो। देखो रोज का कितना पगार देता है वो? पगार तो नहीं देता है वो, लेकिन मैं उसके पास ऐसे तो काम करता हूँ। क्यों काम करता है उसके पास से तू? वो कौन है तू उसका? वो पहले का मेरा दोस्त है वो। तो उसके लिए दोस्ती यारी में करता है? दोस्ती ये यारी सामान काम कितने में करता मिलता हूँ। है? वो सामान वो डायरेक्ट डीलर लोग से लेके आता है, उसके जो बड़े कहाँ है बड़े वो सब wholesaler डीलर लोग कहाँ है? वो सब उन लोग का मेरे को पता नहीं है सब भाई। देखो। मेरे को ये खाली सामान ला के देता है। ये बेचता है कितने में? 15 ये एक बोतल 200 रुपये में बेचता है। कहाँ पर 10 बेचता है? रुपये में बेचता है। ये पूरे कुर्ला के अंदर कहीं पे भी खड़े रहे। कुर्ला ईस्ट वेस्ट में? ईस्ट में कभी कभार ईस्ट में भी देता है, कभी ज़्यादातर वेस्ट में भी अच्छा, देता है। ज्यादातर ये बोतल किसको दी जाती है? ज़्यादातर ये बोतल छोटे बच्चे लोग को दी जाती है। बच्चे लोग इसका जो नशा छोटे करना बच्चे चालू कर दिए। बहुत से लोग इसका नशा करना चालू कर दिया। कौन बच्चे कर रहे? लोग बड़े भी। लोग कर रहे क्या? स्कूल बड़े के स्टूडेंट बड़े लोग ही कर कम रहे कर सब? रहे, छोटे लोग ज़्यादा कर रहे हैं। छोटे लोग ज्यादा कर रहे। ये सब, हाँ, ये सब नशा, ये हो गया, गोली हो गया, ये सब नशा। और ये लोग ज़्यादा संतोष कर कौन रहे है? हैं। संतोष है ये जो मेन है, जिसका माल रहता है कहाँ पे ये। वो? इसका वो रहता कुर्ला मार्केट में। वो कुर्ला मार्केट में उसका मेन घर है और उधर रहता है भाई वो। हाँ, और ये ये लेके कहाँ से आता है वो? उसकी औरत अभी फिलहाल जेल में है अभी। उसकी औरत उसकी औरत का नाम क्या है? उसकी औरत का नाम नम्रता दिलीप कदम है। पैटनेट आशा और उर्फ आशा। तो सुनना, उस पे कभी हाँ। जमा कौन से केस में हुई? अभी वो जमा ये अपना ये नारकोटिक्स कौन सी नारकोटिक्स लेके गई थी इसको? घाटकोपर वाली नारकोटिक्स। ये बॉटल और इससे पहले संतोष पे कितने सीआर है ये बोतल इसके के? पहले बॉटल के कम से कम है बहुत सी आ रहे, लेकिन इसकी औरत के कितने? कंफर्म तो उसके ऊपर है तो भी ये बोतल एकदम खुलेआम बेचता है? तो भी हाँ, तो भी ये बोतल खुलेआम बेचता है। बिंदास इसको किसी का बेचता डर है। नहीं है बेचते टाइम पे? अभी क्या मालूम में पैसा देता है इसके लिए, शायद इसको डर नहीं होगा बेचने के लिए इधर उधर। यही बात है भाई। मेरे पास वही देता है। मेरे पास क्या, मैं खरीद के तो नहीं लाता भाई। मेरे को तो खाने के लिए पैसा नहीं। किधर धंधा किधर करता है कुर्ला में? धंधा में कुर्ला में कहीं पे भी, कभी डिपो पे, कभी कल्पना पे, कभी कनकिया पे, तो कभी किधर, तो कभी स्टेशन पे, तो कभी बहुत कहीं पे भी, मतलब कहीं पे भी? मतलब मतलब कस्टमर कुर्ला के- तेरे फोन पे बंद